हेलो गाइस, वेलकम बैक टू अवर अनदर ब्लॉग। तो आज हम लोग ओरियो केक बनाने वाले हैं। उसके लिए हमने ओरियो और इनो लिया है। अब हम ओरियो को पैकेट से निकालेंगे। हमने यहाँ 4 ओरियो का पैकेट लिया। आपका जितना मन आप उतना ले सकते हैं। जितना लेके उतना बड़ा बनेगा। तो सारा ओरियो निकलने के बाद आपको उसका जो क्रीम है वो निकालना है। आपको एकदम परफेक्ट सर्कल निकालना है, इसलिए आप चाकू का इस्तेमाल कीजिए। तो यहाँ अभी हमने क्रीम और ओरियो अलग करके ग्राइंडर में डाल दिया। अब इसको हम पीसेंगे। पीसने के बाद ऐसा पाउडर बन जाना चाहिए। फिर आप इसे एक कटोरी में डाल लेंगे। आप कैसा भी ले सकते हैं। फिर उसके ऊपर थोड़ा सा दूध डाल के उसे मिलाते रहना है एकदम। आपको मिलाते रहना है। फिर आपको और थोड़ा मिलाना है। फिर आपको उसके ऊपर से क्रीम डाल देना है पूरा। फिर आपको क्रीम को अच्छा से मिला देना है। जितना क्रीम लिए तो वो सब डाल के आपको क्रीम को अच्छे से मिला देना है। फिर आपको थोड़ा सा दूध डाल के फिर से मिलाना पड़ेगा। अच्छा से जब मिल जाएगा तब आपका ऐसा बैटर बनेगा। तो आपको इसे मिलाते मिलाते ऐसा बैटर बनाना है। तो आपका जब बैटर बन जाएगा तब आपको प्रेशर कुकर लेना है। फिर उसको आपको प्री हीट करना है। और आपको अपना बैटर को और मिलाना पड़ेगा, लेकिन आपका वो बन जाए अच्छा से। और आपको प्रेशर कुकर में थोड़ा सा नमक भी डालना है। फिर इनो डालना है आपको अपना बैटर में। फिर इनो डाल के आपको उसे मिला देना अच्छा से। इनो को एकदम अच्छा से मिला देना है। और फिर हमने आपके पास अगर ऐसा कप है तो आप थोड़ा सा बैटर को आप कप में भी डाल सकते हैं, जिससे आपका कप केक बनेगा। तो ऐसे हमने 3 कप लिया, तो अभी हम 3 कप को भरेंगे। ये हमारा दूसरा कप को। फिर हमारा 3 कप मतलब उसे भर दिया गया। तो अभी हम ये जितना बैटर था उसे हम एक टोटल बाटी में रख दिए हैं। अगर आपके पास केक बनाने वाला होगा तो आप उसमें भी रख सकते हैं, आपका चॉइस। तो अच्छा से जब बैटर रखने के बाद आपको इसे थोड़ा सा हिला देना है, हिलाना पड़ेगा। फिर आप अपने इसको प्रेशर कुकर में रख के थोड़ा देर से भी हीट होने देना है। फिर आपको ढक्कन को बंद करके आप कपकेक को एक उसमें डालना है। फिर अगर आपका ये केक ऐसा हो गया तो समझ जाइए आपका ये केक अच्छा से रेडी हो चुका है। और अभी हमें इसमें निकालेंगे। और चॉकलेट लिया हमने डेयरी मिल्क और मिल्की बार। और ये हमारा कपकेक फ्रिज में अभी हमने रखा है। और ये हमारा केक को हमने अभी निकाल लिया है अपना प्लेट से। तो अभी हम इसमें डेयरी मिल्क को पिघला के फिर मिल्की बार को यहाँ पूरा टॉपिक के डाल देंगे। तो गाइस अभी हमारा कपकेक रेडी हो चुका है, आप देख सकते हैं। और अभी मैं इसे टेस्ट करके देखूंगी कैसा बना है। बहुत अच्छा टेस्टी बना है। मम्मी आप भी थोड़ा टेस्ट करके देखिए। तो अभी तक हमारा केक रेडी नहीं हुआ। जब केक रेडी होगा तब केक रेडी होगा तब मैं आपको दिखा दूंगी। तो गाइस आप देख सकते हैं हमारा केक पूरा रेडी हो चुका है। अभी हम ये केक कट करके आपको दिखाएंगे। ये चाकू डाले यहाँ। ये हमारा केक कट हो गया। अभी हम थोड़ा सा टेस्ट करेंगे। माँ आप टेस्ट कीजिए थोड़ा सा। देखिए कितना फ्लफी बना है। और गाइस आप देख सकते हैं कितना फ्लफी बना है, कितना अच्छा लग रहा है। ऊपर से मिल्की बार तो और टेस्टी है। तो अभी माँ आप थोड़ा सा टेस्ट करके देखिए तो कैसा। यहाँ 7 पीस हमने काटा है। अभी हम इसे खा के देखेंगे कैसा लगा बना है। मुंह मत दिखा।
तो गाइस भैया तो नहीं खाएगा, अब मैं ही आपको खा के दिखा देती हूँ। बहुत टेस्टी हुआ है। बाय बाय गाइस, मिलते हैं अगले ब्लॉग में। आप भी जरूर ये रेसिपी ट्राई कीजिएगा, मुझे तो बहुत टेस्टी लगा। अब मैं तो ये खाऊंगी, आप भी खाइए। बाय बाय गाइस, मिलते हैं।